السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعطوا فيه وهو عليه الشاق كن له أجران أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم آج کے اس مبارک سبھا کے صدر محترم حضرت امیر شریعت الحاج شیخ مولانا مفتی محمد یوسف علی صاحب اطال اللہ بقاءکم ودامت قیوزکم منچ پر اپستھت حضرات علماء کرام نوجوبت ساتھیوں بھائیوں بزرگوں اور دوستوں اور خاص کر کے آج کے اس پروگرام کے اصل دولہا اور آج کا یہ پروگرام جن کے نام پر آیوجن کیا گیا ہے جن کے سر پر دستار باندھا گیا حضرات خطباز کرام حضرت امیر شریعت دامت برکاتہم کی یہ توجہ اور عنایت اور خاص محبت ہے کہ آپ حضرات کے بیچ میں موجود ہوں آج کا یہ پروگرام بڑا ہی مبارک پروگرام ہے اور آج کا پروگرام قرآنی پروگرام ہے قرآن اللہ کی انتم اور آخری کتاب انتہائی پاکیزہ اور مقدس کتاب قرآن جو پڑھتا ہے وہ بھی اللہ کو پیارا ہے اللہ کا پریمی ہے قرآن جو پڑھاتا ہے جو شکھا دیتا ہے وہ بھی اللہ کا پریمی اور پیارا ہے اور قرآن جو بھی جار سمپر کو تھکے یہ جو دی قرآن پڑھتے پارے نا قرآن کنو دن ہے پورے نا کنتو قرآن لوگے محبت رکھے قرآن پڑھنے والا لوگے محبت رکھے وہ بھی اللہ کے نزدیک بڑا ہی پیارا اور پریمی ہے ایک ایسے رکھتا گھٹنا اج کے تکی پڑھائی 20 بچھر آگے امرار دیشیر پردان منتری اصلا اٹل بیہاری باٹ پائی بالا مانوش اصلا انہا زمانہ مدھیہ پردیش راجیہ سبھا تکی ایک جن مسلم ایم پی سکندر بخت نامی امار جانا ہوتے انہی اٹل بیہاری باٹ پر زمانہ وزیر آسلا منسٹر آسلا نام حساب انہی مسلمان کنتو انہار وائف ایک جن ہندو مانوش ہندو بیٹی انہار سیلے میں ہندو نام انہار باڑیر بیترے مندر درگا دیوی مورتی کا پوجا ہوتا تھا کوئی مسلمان اگر اس کے پاس جاتا تھا اور جا کر کہتا تھا کہ سر ہمرا امک گاؤں تک ہی آئیسی ہمرا پورا مسلمان علاقہ انہوں روڈ بنائیتے لگے با وہاں مسجد کا کام ہے مدرسے کا کام ہے آپ کچھ ہم لوگوں کی مدد کرو تو وہ ڈائریکٹ یہ کہتے تھے کہ امی مسلمانیر تاج کورینا امی مسلمانیر تاج کورینا وہ حسابے امرہ بظاہر جو دی جانی تے بہتر تکی انہی مسلمان اصل کی نا کنتو بظاہر بوزا جائے انہر کونو کام اسلامی کام نائے مسلمانی کام نائے انہر مرر کورے 3 بچھر آگے انہر کے پیرلائسس ہوئی گئی والد کا وہ شکار ہوا اور بہت کشت ہوا بڑی تکلیف 3 بچھر تک ان کو کشت ہوا مرر کو ایک دن آگے
बहुत मानुष उनकी इयादत के लिए बीमार कुर्सी के लिए उनके घर में गए, एकदम सरकारी तारी साहब उन्हीं टाइम बारी गेसोन और जावर कोरे फोईसोन के सर अपने तो बहुत दिन तक ही बीमार और अपना के बहुत कष्ट होते से अपने जो भी इजाजत दें तो अमी अपना सामने थोड़ा कुरान तिलावत करता। मेरे भाइयों आप हजरात थोड़ा ध्यान से सुनिए कि कुरान के साथ मोहब्बत करना और कुरान के साथ ताल्लुक रखने का कितना फायदा होता है, कुतुटुक लाभ पावा जाए। तो कारी साहब ने कहा कि सर आप बहुत बीमार हैं, अपना जो भी अनुमति हो तो हमें अपना सामने थोड़ा कुरान तिलावत करता। सिकंदर बख्त वो नाम के वास्ते मुसलमान था, उसने कहा कि कारी साहब बहुत खुशी होगी अगर आप कुरान की तिलावत हमको सुनाएं। कारी साहब ने कुरान की तिलावत आरंभ किया, जितना टाइम तक कुरान पढ़ता रहा जो तो समय पर्यंत तो उन्हीं कुरान तिलावत पर सुन, सिकंदर बख्त जो एमपी था उसको बहुत आराम मिला, बहुत अच्छा लगा। जब वो कारी साहब जाने लगे तो एमपी साहब ने कहा कि कारी साहब प्लीज आप डेली मेरे घर में आओ और घंटा दो घंटा चार घंटा मेरे घर में बैठकर और आप कुरान की तिलावत मेरे सामने करो, मैं पूरा दिन कष्टों में रहता हूँ, मैं इतना परेशान रहता हूँ उसको मैं बयान नहीं कर सकता किंतु जितना टाइम तक आपने कुरान की तिलावत किया मुझको बहुत आराम मिला। कारी साहब को एक दिन आया तिलावत कर सुन, किंतु डेली आवा तो मुश्किल, बादे टाइम बाजार तक ही एक तक टेपरी कार्ड आनिया दिसुन, ओ जमाना मोबाइल जमाना आसिल ना, टेपरी कार्ड ला कर दिया और हरम के इमाम साहब की कैसेट ला कर दिया और कारी साहब ने कहा कि सर जब आपको तिलावत सुनना होगा तो आप टेपरी कार्ड का बटन ऑन कर दीजिएगा, तिलावत आप सुनेंगे। सिकंदर बख्त जिसकी वाइफ एक हिंदू औरत थी, जिसका लड़का बच्चा मुसलमान नहीं था, जार बारीर भीतरे मंदिर जिसके घर में मूर्ति का पूजा होता था, मरने से आगे कुरान की तिलावत सुनता और प्राय जब तक वो बेदार रहता था, जब सो जाता था तो कोई आकर उसका टेपरी कार्ड बंद कर देता और जब घूम से उठता था तो वो पूरा टाइम कुरान की तिलावत सुनता था। मरने से एक घंटा आगे एक आदमी उसके घर में आया और आकर कहा कि सर अपने तो बहुत बीमार, अमार आशा से कि अल्लाह ताला आपको सुस्त करेगा, आपको हेल्थी बनाएगा और आप अगर तंदुरुस्त हो जाते हैं तो एक बड़ो प्रोजेक्ट आसे, बड़ो काम आसे, हमारा एक लोगे मिल जाओ वो काम का फॉर्मो। एमपी साहब ने कहा नहीं नहीं, अब मेरे पास काम करने का टाइम नहीं है, मेरी तो मौत का टाइम आ गया, तुम मेरे सामने दुनियादारी की बात मत करो, मेरी ये आखिरी और अंतिम इच्छा और ख्वाहिश है कि यासीन शरीफ की तिलावत सुनते सुनते मैं इस दुनिया से अल्लाह के पास जाना चाहता हूँ। अपने हाथ से यासीन शरीफ की कैसेट टेपरी कार्ड में लगाया, टेपरी कार्ड को ऑन किया और यासीन शरीफ तिलावत सुनते सुनते टाइम दुनिया तक ही सुन किया। एक इतना बड़ा महापापी इंसान किंतु उनर मौत वो तो मुबारक की तरह ही हो, हजरत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब दामत बरका तो हम जिंदा है, उन्होंने खुद लिखा कि मेरे दिल में एक शक पैदा हुई से कि उन्हीं ओ तो बड़ो पापी किंतु मोरर आगे कुरान ओ तो टाइम पर्यंत हुनिया और इस दुनिया से अल्लाह के पास गए, बजाहिर तो उन्हीं नेक बुझा जाए इतर कारण किता। तो मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब दामत बरका तो हम एमपी साहब के भाई से मिलने गए और भाई को जाकर पूछा कि तुम तो उसका भाई है, एमपी साहब तुम्हारा भाई था, वो तो इतना पाप का काम करता था, अल्लाह ही जानता है कि वो मुसलमान था कि नहीं,
किंतु उनर मौत था वो तो मुबारक की किला हुई लो। तो उसके भाई ने कहा कि मौलाना साहब तार भितरे नमाज नाय रोजा नाय नमाज भी नहीं पढ़ता रोजा भी नहीं रखता दान खैरात भी नहीं करता किंतु एकता घटना अमार याद ऐसे से घटना का हुई लो कि उसकी बहन की शादी हो रही थी एमपी साहब के बहन की शादी हो रही थी। एमपी साहब अपनी माँ को लेकर और दिल्ली के किसी बड़े दुकान में गए और जितना कपड़ा खरीदना था ड्रेस खरीदना था सारा शादी का सारा कपड़ा खरीदा। जब कपड़ा खरीद लिया तो उसकी माँ ने कहा कि तुम्हारी बहन को एक कुरान जहेज में देना है। बहुत सामान जहेज में दिया उसके साथ एक कुरान भी जहेज में देना है और कुरान के ऊपर एक कवर चाहिए एक बस्ता चाहिए कपड़ा चाहिए। एमपी साहब ने दुकानदार से कहा दुकानदार ने 20 रुपये मीटर का कपड़ा ला कर दिया। एमपी साहब ने कहा कि दुकानदार साहब ये के रुपया मीटर का कपड़ा है। दुकानदार कोई लो कि 20 टका एक मीटर 20 रुपया का एक मीटर है। एमपी साहब ने कपड़ा को अपने हाथ में लिया और दुकान के बाहर फेंक दिया और कहा कि तुमको शर्म नहीं आती है मेरी बहन शादी हो रही है 500 रुपया मीटर मैंने अपनी बहन को कपड़ा दिया और ये मेरे अल्लाह का कलाम है 20 रुपया मीटर का कपड़ा मेरे अल्लाह के कलाम के लिए मैं नहीं दे सकता। तुम्हारी दुकान के अंदर सब तक बेची दामी के कापोड़ा से वही कापड़ का हमारे दिलाओ उस कपड़ा का मैं कुरान का बस्ता और कबर बनवाऊंगा। दुकानदार ने 700 रुपया मीटर का कपड़ा निकाल के दिया और 4 मीटर कपड़ा लिया कुरान का कबर बनवाने के लिए। मुबारक टाइम था अल्लाह के यहाँ मकबूलियत की घड़ी थी जब उसने ये कहा कि मेरी बहन 500 रुपये मीटर का कपड़ा पहनेगी और मेरे अल्लाह का कलाम 20 रुपया मीटर का कपड़ा पहनेगा। अल्लाह ने उनकी इस बात को कबूल कर लिया और मरने के टाइम में कुरान की तिलावत सुनते सुनते अल्लाह के पास हो गया। अमर नौजवान साथियों भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों निश्चय अपनारा सवेर दिलेर भितरे कुरानेर मोहब्बत आसे। यदि कुरानेर मोहब्बत हो तो ना तो 9:30 बज गया खाना नहीं पीना नहीं सब कुछ छोड़कर आप लोग कुरान के सभा में बैठे हैं। अल्लाह ताला आज के इस सभा को आप लोगों के आने को आप लोगों के यहाँ बैठने को अल्लाह सबको कबूल फरमाए। अमर भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों कुरान अल्लाह की किताब कुरान अल्लाह ने नाजिल किया और कयामत तक कयामत पर्यंत कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने लिया। कैसे लिया? एक तो मशहूर आयत है सब लोग पढ़ते हैं इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून। किंतु आज के साइंसी दौर में जब आज साइंस का जमाना है और आज कंप्यूटराइज का जमाना है नेट का युग और जमाना है आज के जमाने के और युग के हिसाब से आप लोग इस बात को समझने की थोड़ी सी कोशिश कीजिए। आजकल डॉक्यूमेंट जो तो डॉक्यूमेंट आते उसको सेव करने का महफूज करने का मात्र दुईटा सिस्टम आते। जो लोग कंप्यूटर के एक्सपर्ट है वो लोग जानते हैं कि कोई भी डॉक्यूमेंट अगर उसको सेव करना है उसको महफूज करके रखना है तो मात्र दुईटा सिस्टम आते। नंबर एक आप उस डॉक्यूमेंट का हार्ड कॉपी तैयार कर लो आप उसका प्रिंट आउट निकाल लो आप उसका जेरोक्स कर लो आप उसका प्रिंट करवा लो नंबर एक। नंबर दो सॉफ्ट कॉपी का मतलब होता है कि आप कोई ऐप बनाकर और अपने मोबाइल में या आप कंप्यूटर के अंदर उस ऐप के अंदर अपना जो कागज है या अपना जो डॉक्यूमेंट है आप उस ऐप के अंदर सेव कर दीजिए। अल्लाह तबारक व तआला ने आज के 1400 बच्चर आगे ए दुईटा सिस्टम पुराने करीमेर भितरे बयान कर सुन। अल्लाह ताला सूरह वाकिया भितरे कोई सुन
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. سورة واقعہ میں ہے نا, إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون, مطلب یہ پڑھنے والی کتاب ہے. إنه لقرآن كريم, یہ قرآن کریم ہے. قرآن مطلب وہی لوگ جس کو پڑھا جائے, یہ ریڈنگ والی کتاب ہے, اس کتاب کو لوگ پڑھیں گے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی کتاب مکنون, چھپی ہوئی کتاب کے اندر, ایک بار کوئی دیکھنے والا نہیں, وہاں پر اس کتاب کو محفوظ اور سیو کر کے رکھ دیا گیا. اللہ تعالیٰ نے دوئی کا شبد بیان کر سن, نمبر ایک قرآن اور نمبر دوئی کتاب مکنون. قرآن پڑھی جانے والی کتاب ہے. اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوپرے جے زمانہ قرآن کریم نازل ہوئے تھے, اوہ زمانہ تک آج پر زنتو آج تک الحمدللہ اے دنیا بترے سب تک ہی بیشی اگر کسی کتاب کی تلاوت ہوتی ہے اور سب سے بیشی اگر کسی کتاب کو پڑھا جاتا ہے تو یہ قرآن کریم ہے. یہ قرآن کریم ہے. قرآن کریم کو سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے. اور دوسرا طریقہ, اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کا میمورائزیشن پاور, یاد رکھنے کی جو شکتی ہے, اس کو اتنا زیادہ ڈیولپ کر دیا ہے کہ ایک چھوٹا سے چھوٹا بچہ قرآن کو پڑھتا ہے اور قرآن کو اپنے سینے میں مفسر کرتا ہے, زبانی یاد کرتا ہے اور اپنا سینہ میں اس کو سیو کر لیتا ہے. تو قرآن جو پرنٹ ہوا, یہ تو ہوا ہارڈ کاپی, اس کا پرنٹ آؤٹ نکال دیا گیا, اور قرآن جو بچے کے سینے کے اندر ہے یہ ہوا سافٹ کاپی. اللہ تعالیٰ نے آج کے سسٹم کے حساب سے قرآن کریم کو محفوظ رکھا. میں تھوڑا سا ڈیٹیل میں جاؤں, مسلمانوں نے قرآن کریم کو کیسے کیسے یاد کیا, کیرکم مسلمان یاد کر سے چنانچہ کتابیں بکرے بہت گھٹنا سے ایک جن بڑا عالم بڑا محدث حسام بن محمد قلبی رحمت اللہ علیہ بڑا محدث آسے, ایک دن اس کے ماموں نے کہا کہ بیٹا قرآن بکرے ایکتا آیت آسے, اس آیت کا کیا معنی کیا مطلب اور اس کے بعد کیا آیت ہے. حسام بن محمد قلبی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ مامو جان امی قرآن حافظ نار, امی قرآن یاد کر سینا, قرآن امار سینار بترے نار. اس کے مامو نے کہا ارے بڑا افسوسر ہوتا, تمہیں اتو بڑا عالم اتو بڑا محدث کنتو تمہیں قرآن کے یاد کر سونا. حسام بن محمد قلبی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ مجھ کو بہت خراب لگا, بہت خراب لگا, اور میں اپنے گھر میں گیا, اپنے گھر میں تین دن تک امی نظر باری تک بار ہوئی سینا, اپنے گھر سے باہر نہیں آیا, اور ماتر تین دن کے اندر میں نے پورا قرآن یاد کر لیا. ماتر تین دن بھیتر امام محمد رحمت اللہ علیہ, امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پریو شاگرد, وہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے مدرسے میں پڑھنے کے لیے گئے. جا کر کہا کہ حضور اپنے تو بڑو محدث بڑو پتی, اپنے امار حضور امی اپنر شاگرد امی اپنر سیلے لسان, میں آپ کے پاس پڑھنا چاہتا ہوں, سکھا حاصل کرنا چاہتا ہوں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ بیٹا تم نے قرآن کو یاد کر لیا؟ امام محمد رحمت اللہ علیہ خلصن کہ نا امی تو قرآن حافظ نہ, قرآن حافظ نہ. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ جاؤ پہلے قرآن یاد کرو, قرآن یاد کر کے حافظ بن کر پھر میرے مدرسے میں آنا, تمہارا ایڈمیشن میں کر دوں گا. وہ گیا. آج شنیوار ہے, شنیوار کو گئے, اور آگامی شنیوار کو آبار تین کریا آئی سن آئیہ کوئلہ کے حضور ہمارے ایڈمیشن بلوک کا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے کہا ارے تمہیں بے خوف نہیں, ابھی تمہارے کوئی کی کے آگے قرآن حافظ بنو, بعدے تمہیں حدیث سکہ حاصل کریو. امام محمد رحمت اللہ علیہ کوئی سن کہ حضور
আপনার দোয়া আর আল্লাহর সাত মায়া আর বদল আমি এক সত্তর ভিতরে আলহামদুলিল্লাহ পুরা কোরআনকে ইয়াদ করছি, মাত্র এক সত্তর ভিতরে পুরা কোরআনকে ইয়াদ করছি। ইমামে কাসিম নানোতবী রহমতুল্লাহ আলাইহ হজ করনে কে লিয়ে যা রহে থে, উস জমানে মে পানি কে জাহাজ সে যাতে থে, তিন মহিনা চার মহিনা আগে আপনে ঘর সে নিকল যাতে থে। মৌলানা কাসিম নানোতবী রহমতুল্লাহ আলাইহ ফরমাতে হ্যায়, মৌলানা মুনাবির হসন গিলানি রহমতুল্লাহ আলাইহ নে উনকি সওয়ানে মে লিখা হ্যায়, ও কহতে হ্যায় কে রমজান কা চাঁদ নিকল আয়া, আব তারাওয়ী পড়না হ্যায়, পানি কে জাহাজ মে বহুত লোক হ্যায়, तरावी पढ़ना है किंतु कोई हाफिज नहीं था। पहली तरावी सूरे तरावी पढ़ी गई, बाद में मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि कल से सूरे तरावी नहीं होगी। डेली सवा पारा याद करते थे और मात्र 27 दिन भीतरे मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने जहाज में पानी के जहाज में बैठकर मात्र 27 दिन के अंदर पूरा कुरान को याद। हजरत मौलाना शैखुल इस्लाम हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह अमरा दादा पीर माल्टा के जेल में थे, बड़ो कष्ट जिंदगी, बहुत कष्ट होता था। रमजान का महीना आया, हजरत शैखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह ने माल्टा के जेल में पूरा कुरान को याद किया, पूरा कुरान को याद किया। मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब दामत बरकातुहुम हमारे हुजाई मदरसे में तशरीफ लाए थे, उन्होंने अपने मदरसे का घटना सुनाया कि एकदम मास्टर साहब जब वो रिटायरमेंट ले लिया, 60 बच्चर में रिटायर होता है, उसके बाद वो तबलीग में गया, दावत और तबलीग के काम में वो लग गया। बाद में फजाइले कुरान की तालीम में उन्होंने इस हदीस को पढ़ा, इस फजीलत को पढ़ा कि जो आदमी कुरान को याद करता है और कुरान याद करते करते अगर इस दुनिया से चला जाए, कयामत के दिन अल्लाह ताला उसको पूरा कुरान का हाफिज बनाकर जिंदा करेगा। जब इस हदीस को सुना तो वो बूढ़ा आदमी पराय 76 बच्चर वयस हो गया था, 76 ईयर्स, वो मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब के मदरसे में आए और आकर कहा कि हुजूर अमी अपना मदरसा आईसी अमी अपना मदरसा एडमिशन लेता। मौलाना ने कहा कि आप बूढ़े हो गए, आपकी दाढ़ी का बाल सफेद हो गया, अब आप मदरसे में क्या पढ़ोगे? तो उन्होंने कहा कि मैं कुरान का हाफिज बनने के लिए आया हूँ, 76 बच्चर का वयस हो गया और उसने पुलत के मदरसे में, मुजफ्फरनगर में ये जगह है, वहाँ के मदरसे में एडमिशन लिया और 76 बच्चर के वयस में उन्होंने पूरा कुरान को याद किया। हमारे भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों, हो सकता है हम लोग ये कह दें कि हुजूर ऐसा तो आगे घटना आजकल ओला हुई बोना, आजकल ऐसा नहीं होगा। मैं आपको हुजाई के अंदर हमारे मदरसे जलालिया मदरसा के मोहतमी में हजरत मौलाना मुश्ताक अनपर साहब, हजरत अमीर शरीयत साहब, मुफ्ती सादुद्दीन साहब, मौलाना इसाम साहब वगैरह सब जानते हैं। मौलाना मुश्ताक अनपर साहब, मैं दुबई में उनके घर में गया, बार बार गया, वाकईतन बड़ा मुबारक काम उनके घर में, चार औरत चार जन बेटी मानूस शादी होने के बाद में कुरान का हाफिजा बनी, कुरान याद कर सुन मात्र एक तक उतामी को उनार के दुई नंबर से ले उनार बिया उसे हजरत मौलाना अखलद रशीदी शाही मुरादाबादर मोहतमी मौलाना अशद रशीदी उनार बड़ा भाई मौलाना अखलद रशीदी वो मदीने में रहते हैं, उनकी लड़की से मौलाना मुश्ताक साहब के दो नंबर लड़के का निकाह हुआ। मैं खुद दुबई गया और वहां जाकर मौलाना ने मुझको बताया कि मौलाना मेरी जो दो नंबर बहू है मदीने से आई है, मात्र 5 महीने के अंदर, मात्र 5 माह भीतरे उसने पूरा कुरान को याद कर लिया, शादी हो गई, औरत जात पात नापात का मसला भी लगा रहता है और 5 महीने के अंदर पूरा कुरान याद कर लिया। अभी एक सप्ताह आगे कश्मीर से 3 लड़कियों की खबर आई, पेश बाजाब्ता कटिन आया और पंपलेट आया, वहां पर दस्तारबंदी का प्रोग्राम हुआ,
एक लड़की ने लॉकडाउन के जमाने में मात्र 38 दिन भीतरे एक मास 8 दिन भीतरे पूरा कुरान को याद कर लिया। मेरे नौजवान साथियों, एक नहीं, दो नहीं, हजारों हजार इस तरह का मोजज़ा अल्लाह का आज भी इस दुनिया में हो रहा है, करामत हो रही है। ये जो आपके सामने बच्चे हैं, ये देखने में छोटे बड़े, 10 साल, 15 साल, 16 साल के बच्चे हैं, ये सब के सब कुरान के हाफिज और कौम का बड़ा कीमती सरमाया है। अल्लाह के वास्ते आप लोग कुरान के साथ संपर्क रखो, ताल्लुक रखो, मदरसों से ताल्लुक रखो, मदरसे में पढ़ाने वाले उलमा उस्ताद पढ़ने वाले छात्रों के साथ ताल्लुक रखो, जिसका ताल्लुक चार संपर्क को पुराने लोग हुए वो इंशाअल्लाह मरने के टाइम में निश्चय उनको कलमा नसीब होगा। ये तो हुआ दीन का फायदा, कुरान का हाफिज बनेगा, क्या मिलेगा हुजूर ने आगे बतलाया। किंतु मैं आपको दुनिया का एक फायदा बतला दूं, दुनिया एक तालाब हम अपना सामने को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी मशहूर, पूरा हिंदुस्तान ना बल्कि पूरा दुनिया मशहूर। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का एक डिपार्टमेंट है स्टाफ एकेडमिक कॉलेज, स्टाफ एकेडमिक कॉलेज आज तक ही पढ़ाए 10-12 बच्चर आगे घटना। ए स्टाफ एकेडमिक कॉलेज डायरेक्टर असला डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवाई, एआर किदवाई, भटकल कर्नाटक के अंदर एक मौलाना साहब है, मौलाना इलियास नदवी भटकली, उन्होंने लिखा था, मैंने खुद पढ़ा। मौलाना इलियास नदवी भटकली साहब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई के घर में आकर मेहमान बने। रात के टाइम में खाना पीना हुआ, बाद में जब गपशप आपस में बातचीत शुरू हुई तो मौलाना इलियास नदवी ने प्रश्न किया कि डॉक्टर साहब अपना सेले में कोई जान के हमार दुई सेले, एक सेले यूके में पढ़ रहा है, लंदन में पढ़ रहा है, और एक सेले अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है। डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई साहब ने जो बात बतलाई वो असल में आप लोगों को सुनना है। उन्होंने कहा कि मौलाना साहब, हमारा लड़का जो यूके में पढ़ता है वो अपना स्कूल कॉलेज का पूरा किताब, वो पूरा सब्जेक्ट पढ़ता है, होमवर्क करता है, और रात के टाइम में जब सोने के लिए जाता है तो सोने से आगे डेली 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट जो टाइम पास, उतना टाइम तक वो कुरान को याद करता है और वहां से इंटरनेट से अपनी माँ को डेली कुरान का सबक सुना हाफिज बन रहा है। मेरा 2 नंबर जो लड़का है, डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई साहब ने कहा कि अमर 2 नंबर से ले अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, कॉलेज का पूरा किताब जो कुछ भी है वो सब पढ़ रहा है, और उसके साथ साथ में पूरा कोर्स के साथ साथ में वो कुरान का हाफिज भी बन रहा है। बाद में कहा कि मौलाना साहब, उमुक प्रोफेसर साहब का लड़का वो कॉलेज में भी पढ़ता है, कुरान का हाफिज भी बन रहा है। लेक्चरर का लड़का कॉलेज में भी पढ़ता है और उसके साथ साथ हाफिज भी बन रहा है। मौलाना इलियास नदवी साहब दामद बरकात ने कहा कि डायरेक्टर साहब, डॉक्टर साहब, ये कोई मदरसा है क्या? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी तो एक स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी, यहाँ तो डॉक्टरी इंजीनियरिंग MBBS या इस तरह की पढ़ाई होनी चाहिए, यहाँ का स्टूडेंट कुरान का हाफिज क्यों बनता है? कुरान हाफिज बनार कारण था कि डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई साहब ने जो बात कही। मेरे नौजवान साथियों, उस बात को याद रखो, और यदि आप लोग मेरी बात को समझ रहे हैं तो आप अपने लड़के के साथ भी ये काम कीजिएगा, इंशाअल्लाह लाभ होगा। डॉक्टर अब्दुल रहीम किदवई ने फरमाया कि मौलाना साहब, हमारे यूनिवर्सिटी के अंदर जो हार्ड हार्ड कोर्स और डिपार्टमेंट है, MBBS है, इंजीनियरिंग है, या इसी तरह से IAS IPS वगैरह है, ये जो हार्ड हार्ड कोर्स और डिपार्टमेंट है उसमें जो मुसलमान स्टूडेंट इंट्रेंस में शरीक होता है और अपनी सलाहियत और मेरिट के बेसिक पर, सिर्फ अपनी सलाहियत की बुनियाद पर मेडिकल में उसका
सिलेक्ट हो जाता है, मेडिकल डिपार्टमेंट में उसका एडमिशन होता है, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में उसका एडमिशन होता है, कोई घूस और रिश्वत नहीं देता है, ऐसे स्टूडेंट के बारे में जाकर हम लोगों ने सर्वे किया कि ये कौन लड़के हैं, ये कौन बच्चे हैं और इसका बैकग्राउंड क्या है, कि वो अपनी मेरिट पर एक नया पैसा नहीं दिया, अपनी सलाहियत और अपनी मेरिट की बुनियाद पर मेडिकल में अप्लाई किया और उसका नाम आ गया, आईएएस में अप्लाई किया उसका नाम आ गया, कारण क्या है? डॉक्टर साहब ने फरमाया कि मौलाना साहब, हम लोगों ने जब सर्वे किया तो पता चला कि पराया स्टूडेंट गरीब घराने का है, तार अब्बा अम्मा एक बारे गरीब, एक बारे गरीब, किंतु जब वो बच्चा स्कूल में पढ़ता था, जब वो बच्चा क्लास 11 12 में पढ़ता था, उस जमाने में बच्चा ने स्कूल के कोर्स के साथ साथ कुरान को भी याद किया, कुरान का भी हाफिज हुआ, और जो बच्चा कुरान का हाफिज होता है, अल्लाह उसके दिमाग को खोल देता है, मेमोराइजेशन पावर को अल्लाह पढ़ा देता है, और उसके लिए कोई भी सब्जेक्ट और कोई भी किताब याद करना आसान हो जाता है। मेरे नौजवान साथियों, ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, आज अब इंडिया के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह जगह जगह पर बहुत सारे स्कूल और कॉलेज में हाफिज बच्चे को 5 साल में क्लास 12 तक की पढ़ाई करा दिया जाता है, मात्र 5 बच्चर में क्लास 12 तक की पढ़ाई कराकर नीट में जाकर वो शरीक होता है और मेडिकल में उसका एडमिशन हो जाता है। बेदर कर्नाटक के अंदर एक जगह है शाहीन इंटरनेशनल स्कूल, आपके बराज बेली की भी बहुत सारी लड़कियां वहां पर पढ़ती है, आप अपने मोबाइल में गूगल में जाकर जब सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा। डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब हमारे हुजाई के अंदर आए और उन्होंने बतलाया भी, हुजाई मरकजुल मारिफ के कई लोग वहां गए, जाकर देख कर आए, जो बच्चा हाफिज होता है, स्कूल का कोर्स करना और क्लास 12 तक 4 बच्चर 5 बच्चर में कवर कर लेना आसान हो जाता है, और उसके बाद वो नीट के एग्जाम में शरीक होता है और आसानी से वो मेडिकल में उसको सीट मिल जाती है। आप अपने बच्चे को भी कुरान का हाफिज बनाइए। मरकजुल मारिफ के अंदर में जो स्कूल चलता है, मरकज एकेडमी, वहां पर भी अल्हम्दुलिल्लाह बच्चा इंग्लिश मीडियम स्कूल का कोर्स भी पढ़ रहा है और उसके साथ साथ हाफिज भी बन रहा है। अभी इन साल से मरकजुल मारिफ के हेड ऑफिस के अंदर एक कोर्स आरंभ किया गया 5 बच्चर का, अगर कोई बच्चा कुरान का हाफिज है, कुरान हाफिज और उनार वयस 14 बेसी हो इसे ना 14 बच्चर से नीचे अगर है, तो ऐसे स्टूडेंट के लिए 5 बच्चर का कोर्स उन लोगों ने आरंभ किया, ईद के बाद से पढ़ाई भी शुरू हो जाएगी, मात्र 5 बच्चर के अंदर क्लास 12 तक की पढ़ाई होगी और उसके बाद सुपर 40 वगैरह में शरीक होकर वो नीट का एग्जाम देगा, कोई इंजीनियर बनेगा, कोई आईएएस अफसर बनेगा, कोई डॉक्टर बनेगा। जब टोपी दाढ़ी कुर्ता पाजामा के साथ एक इंजीनियर साहब ऑफिस में होगा, कुर्ता पाजामा के साथ एक डॉक्टर बनेगा, तो हम मुसलमानों को कितनी खुशी होगी, कितनी खुशी होगी। इसलिए नौजवान साथियों, अपने बच्चे को दीन की लालच में भी और कम से कम दुनिया की लालच में अपने बच्चे को कुरान का हाफिज बनाओ, बच्चा कुरान का हाफिज बनेगा, घर के अंदर बरकत आएगी, बिजनेस में बरकत होगी, कारोबार में बरकत होगी, और इंशाअल्लाह हमसे और आपसे अगर कोई भूल चूक हो गया, यही कुरान का हाफिज बच्चा कयामत के दिन अल्लाह से कहेगा, ए अल्लाह, आपने मुझको हाफिज बनाया था, मेरे सीने में पूरा कुरान आपने महफूज किया, मैं जन्नत में जाऊंगा और मेरा बाबा जहन्नम में जाएगा, मेरी माँ जहन्नम में जाएगी, मेरा चचा जहन्नम में जाएगा, ये हाफिज बच्चा बर्दाश्त नहीं करेगा, अल्लाह के पास ये सिफारिश करेगा और इंशाअल्लाह जहन्नमी लोगों को इनकी सिफारिश के कारण अल्लाह ताला जन्नत में जगह देगा। मेरे नौजवान साथियों, ये तो एक बात थी कुरान के हिफ्ज के सिलसिले में, एक दूसरी बात इसके साथ में मिलाओ, अमर खुतब गुजरन है या मैं बोल रहा हूं और आप लोग मुझको देख रहे हैं, भाई समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? आ रहा। दो नंबर खुतब,
বহুত মানুষ তো ওলা আসুন যার বয়সটা বেশি হয়ে গেছে, এ তো এখন মাদ্রাসা যেতে পারতো না, আর মাদ্রাসা মে যাকর ও কুরআন কা হাফিজ নাহি বান পায়েগা। কিন্তু হে যদি কুরআন পড়ে কুরআন পড়ে টুকটাক কুরআন যদি হে পড়ে তেলাওয়াত করে তে উনার সম্পর্কে হাদিসের ভিতরে আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম নে বহুত বড় খুশখবরি বয়ান করছেন। এক হাদিস जो मैंने आपके सामने पढ़ी, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई सुन अल माहिर बिल कुरान मा सफरतिल किरामिन बरारा, कि जो कुरान का माहिर है पर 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 कुरान पढ़ता है। अभी कारी साहब ने कितना सुंदर कुरान की तिलावत किया, ये हाफिज बच्चे हैं बड़े सुंदर कुरान की तिलावत करने वाले बच्चे हैं, तो जो कुरान पढ़ कर पढ़ता है बढ़िया से सुंदर करके पढ़ता है, मरने के बाद में उच्च उच्च दर्जा के फरिश्ता हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम उन लोगों को जो जन्नत मिलेगी, अल्लाह ताला ये कुरान पढ़ने वाले को भी उसी जन्नत में जगह देगा, सुभान अल्लाह। किंतु कोनो मानुष तो ओला से मकतब पढ़ से ना, कभी कभी मकतब में गया वो टुक टक किसी तरह से कुरान पढ़ सकता है, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई सुन वल्लजी यकराउल कुरान व यतअताउ फी व हुवा अलैहि साब, एक आदमी ऐसा है एक जन मुसलमान आते वो बेचारा माहिर नहीं है कुरान पढ़ने में, पर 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 वो कुरान नहीं पढ़ सकता है, रुक रुक के दम लोहिया लोहिया कुरान पढ़े, हां रुक रुक कर वो कुरान पढ़ता है अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसे आहिस्ता आहिस्ता कुरान पढ़ता है, कुरान तिलावत कर ले बड़ो कष्ट पावा जा और उसको बड़ी तकलीफ भी होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लहू अजरान, ऐसे आदमी को अल्लाह के यहाँ डबल अजर और डबल सवाब मिलेगा, डबल सवाब मिलेगा। मेरे नौजवान साथियों, मेरे भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों, रमजान का महीना आ रहा है, दो दिन तीन दिन के बाद रमजान का महीना आरंभ हो जाएगा। रमजान का महीना ये कुरान का महीना है, रमजान मास कुरान मास, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलात वस्सलाम रमजान के महीने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाते थे और कुरान का दौर होता था, कुरान का दौर, जैसे हाफिज साहब तरावी के अंदर कुरान का दौर करते हैं, असर के बाद में कुरान का दौर करते हैं, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रमजान में आते थे और रमजान में कुरान का दौर होता था। तो रमजान ये शहरुल कुरान है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मदीने के इमाम समझे जाते थे और बड़े फकीह बड़े मुहद्दिस थे, बहुत बड़ो मुहद्दिस मुअत्ता इमाम मालिक, बुखारी शरीफ जो किताब है उससे पहले मुअत्ता इमाम मालिक किताब लिखी गई। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के बारे में किताबों में आता है जब रमजान का महीना आता था तो हदीस लिखना पढ़ना बंद कर देते थे, मसला बयान करना बंद कर देते थे और कहते थे हादा शहरुल कुरान हादा शहरुल कुरान, ये तो कुरान का महीना है, ये कुरान का महीना है। फ़ज़ाइल आमाल में हजरत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह सुन अमरर अकाबिरीन बुजुर्गान दीन और अमरर सिलसिला बड़ो बड़ो बुजुर्गान दीन एक दिन में दो कुरान करीम खत्म करते थे और पूरा महीना में 60 कुरान करीम खत्म कर लेते थे, 60 कुरान करीम खत्म करते थे। मेरे नौजवान साथियों, आज हम मुसलमानों ने कुरान को पढ़ना भी छोड़ दिया, कुरान को समझना भी छोड़ दिया और कुरान के ऊपर अमल करना भी छोड़ दिया। यही कारण है कि आज नाम के वास्ते मुसलमान होकर वसीम रिजवी जैसा गंदा इंसान, इंतहाई खबीस किस्म का इंसान, नाम के वास्ते मुसलमान, शिया मुसलमान, वो मुसलमान है या नहीं, और वो सुप्रीम कोर्ट में जाकर केस करता है कि कुरान से 26 आयत को निकाल दिया जा, रिमूव कर दिया जा। ये क्यों हो रहा है, इसका कारण क्या है, इसका कारण मैं आपको बताऊं। आज मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, आज मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, पूरा हिंदुस्तान भितरे सब तक बेसी जे मदारी से अरबिया से
सत्तर की देसी मदारिस सहारनपुर में और मुजफ्फरनगर में, ये सारे अकाबरीन जानते हैं, सारे उलमा को मालूम है, सबसे देसी जो मदरसा है सहारनपुर और मुजफ्फरनगर में है। किंतु वो सहारनपुर और वो मुजफ्फरनगर जब उसका सर्वे किया गया तो पता चला कि 4% मात्र 4% लोग ऐसे हैं, मात्र 4% मुसलमान ऐसे हैं जो कुरान पढ़ना जानते हैं और बाकी लोग कुरान पढ़ना भी नहीं जानते, कुरान पढ़ना भी नहीं जानते। जब मुसलमान कुरान को छोड़ देगा, वो जमाने में मुअज्जज थे मुसलमान होकर, हमारे बुजुर्गों ने पहले जमाने के मुसलमानों ने कुरान को पढ़ा, कुरान को समझा, पूरी दुनिया में उसने हुकूमत की और पूरी दुनिया का सुपर पावर इस्लाम को समझा जाता था। हम मुसलमानों ने कुरान को छोड़ा, हम मुसलमानों ने कुरान को पढ़ना भी छोड़ा, कुरान पर अमल करना भी छोड़ा और तुम हार हुए तारीखे कुरान होकर। जिस दिन से मुसलमानों ने कुरान को छोड़ दिया, कुरान को पढ़ना भी छोड़ा, कुरान कब पढ़ता है, कुरान कब पढ़ता है, जब बारी के अंदर कोई मर जाएगा, बाप का इंतकाल हो गया, माँ मर गई, दादी मर गई, नानी मर गई, नाना मर गया, तो अब वो कुरान को निकालेगा और थोड़ा समय के लिए कुरान तिलावत करेगा और इसाले सवाब करेगा। मेरे नौजवान साथियों, कुरान ये मुर्दा लोगों की किताब नहीं है, कुरान ये मुर्दा लोगों की किताब नहीं है, कुरान तो जिंदा लोगों की किताब है। कुरान सिर्फ इसाले सवाब के लिए नहीं कि कुरान पढ़ो और इसाले सवाब कर दो, बल्कि कुरान पढ़ो, कुरान को समझो और कुरान की तालीम पर अमल करो, इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में इस्लाम और मुसलमान का बोलबाला होगा। मैं आपको अखीर में एक घटना सुनाकर कि आज गैर मुस्लिम हिंदू लोग कैसे कुरान को पढ़ रहे हैं, कैसे कुरान को समझ रहे हैं। यही मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब, उन्होंने एक मरतबा बयान फरमाया हमारे यहाँ उजाई में कि यहाँ दिल्ली के अंदर एक कैंसर इंस्टीट्यूट है, राजीव गांधी कैंसर इंस्टीट्यूट, आज से कोई एक बच्चर आगे घटना, मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब दामद बरकातुहु के एक कोई रिश्तेदार कोनो कुटुंब से उस हॉस्पिटल में वो एडमिट थे। मौलाना ने कहा कि मैं इलाज के लिए बीमार को देखने के लिए हॉस्पिटल में गया, बिल्कुल जो ग्राउंड फ्लोर है वहां पर कार पार्किंग के लिए जगह थी, बहुत तलाश किया कार पार्किंग के लिए जगह नहीं मिली, बाद में जो वीआईपी पार्किंग था वहां पर जगह मिली, वहां जाकर कार पार्क किया और जब गाड़ी से नीचे आया तो एक पढ़ा लिखा आदमी और वो लग्जरी कार से नीचे उतरा, बिल्कुल पैंट शर्ट टाई वगैरह लगा हुआ है। जैसे ही वो आदमी गाड़ी से नीचे उतरा, मौलाना कलीम साहब दामत बरकातुहु फरमाते हैं, वो मेरे पास आया और आकर मुसाफा किया और कहा कि सर मौलाना साहब अपने मनो को मौलाना कलीम सिद्दीकी तन को लजियो हमी मौलाना कलीम सिद्दीकी अपने उन्होंने कीता लगी आई तुम तन कोईला कि हमारे एक जन रिश्तेदार बीमार से वही बीमारी के देखा तुमने आई थी। तो उस आदमी ने कहा कि मौलाना साहब आप अपने पेशेंट को देख लीजिए और देखने के बाद में आप मेरे रूम में आइएगा, मैं डॉक्टर के उपाध्याय इस इंस्टीट्यूट का डायरेक्टर। उसने अपना इंट्रोडक्शन दिया, परिचय दिया, अमी डॉक्टर के उपाध्याय ओ इंस्टीट्यूटर अमी डायरेक्टर, आप अपने पेशेंट को देखकर मेरे रूम में आइएगा। मौलाना सलीम सिद्दीकी साहब देखने के बाद उनके रूम में गए और जाकर मुलाकात किया, बैठे, चाय वगैरह जो कुछ होना था। डॉक्टर के उपाध्याय ने कहा कि मौलाना साहब आपके पास 5 मिनट का टाइम है, का बिल्कुल है, क्या करना है। कहा
कि मैं चाहता हूं कि आपको कुरान की तिलावत सुनाऊं। एक हिंदू पढ़ा लिखा इतना बड़ा डॉक्टर, किंस्टन इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर, वो कह रहे हैं कि मैं आपको कुरान की तिलावत सुनाना चाहता हूं। मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब ने कहा बिल्कुल सुनाइए, शौक से मैं सुनूंगा। बाद में उन डॉक्टर साहब ने जो प्रश्न किया या जो कहा वो और ताज्जुब और बड़ो ताज्जुब होता। बोला कि मौलाना साहब आप सुदैस की तिलावत को सुनना पसंद करेंगे या सुरैन की तिलावत। एक गैर मुस्लिम आदमी, डॉक्टर आदमी, और वो कह रहा है कि सुदैस तिलावत अपने हुंदा नहीं सुरैन की तिलावत सुनेंगे। मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब ने कहा कि भाई दोनों सही कुरान पढ़ता है, आप जिसकी भी सुनाएंगे हम सुन लेंगे। डॉक्टर के उपाध्याय ने तीन नंबर जो बात कही मेरे नौजवान साथियों, इससे भी ताज्जुब की बात, उन्होंने कहा कि मौलाना साहब आप मुसलमान लोग पराय सुदैस की तिलावत को पसंद करते हैं, मुसलमान पराय सुदैस की तिलावत को पसंद करते हैं, किंतु अमी सुरैन तिलावत का पसंद हो। डॉक्टर साहब ने कहा कि मैं सुरैन की तिलावत को पसंद करता हूं, और कारण जो बताया बिल्कुल परफेक्ट कारण, एक बार 100% सही। यहां उलमाए किराम बैठे हैं। डॉक्टर के उपाध्याय ने कहा कि सुदैस साहब जो पढ़ते हैं तो वो तो पढ़ते अच्छा है, सुनने में भी अच्छा लगता है, किंतु सुरैन साहब जब पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि अब भी कुरान उतर रहा है, और दिल से कुरान को वो समझकर, और जहां पर आवाज को लंबा करना चाहिए, आवाज में दर्द होना चाहिए, आवाजर जितने जे रकम होता वैसे लगे, बिल्कुल उसी तरह से साउंड बनाकर और वो कुरान की तिलावत करता है, इसलिए मुझे उनकी तिलावत अच्छी लगती है। और बिल्कुल 100% बात सही यही है, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो कुरान के माने और मतलब को समझते हैं, उनको सुरैन की तिलावत ज्यादा अच्छी लगती है। मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब ने फरमाया कि डॉक्टर साहब आप कैंसर इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर हैं और आपको कुरान से इतना संपर्क, क्या कारण? तो उन्होंने कहा कि आज से कोई एक बच्चर आगे ईरान में पूरे दुनिया के बड़े बड़े डॉक्टर का एक कॉन्फ्रेंस हुआ, एक प्रोग्राम हुआ था। यहाँ दिल्ली से मैं ईरान गया और उस कॉन्फ्रेंस में जाकर मैं शरीक हुआ। तो उसमें यहूदी, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, हिंदू, मुस्लिम, हर तरह के डॉक्टर लोग आए थे। एक मुस्लिम डॉक्टर ने जब अपना स्पीच और अपना बयान दिया, जब उसने अपनी तकरीर और भाषण की, तो उसमें उन्होंने बतलाया कि मैं कैंसर के पेशेंट का जब इलाज करता हूं, जब मैं उसको दवाई देता हूं, जब मैं उसको औषध देता हूं, जब मैं उसका इलाज और चिकित्सा करता हूं, तो दवाई देने के साथ साथ में, टैबलेट और गोली देने के साथ साथ में, मैं गिलास में पानी लेता हूं और मैं अपने अल्लाह का कलाम, अपने ईश्वर का कलाम, उस कुरान से दो चार आयत पढ़कर और पानी में दम करता हूं और उस कैंसर के पेशेंट को वो पानी पिलाता हूं, उन्होंने कहा खास करके सूरह अलम नशरह लका सदरक, 30 नंबर पारा में 3-4 लाइन की सूरत है, अलम नशरह लका सदरक, इस सूरत को मैं पढ़ता हूँ और पानी में फूंक मारकर और कैंसर के मरीज को मैं पिलाता हूँ, अल्लाह ताला अपने कलाम और अपने कुरान की बरकत से मेरे हाथ में शिफा देता है और पराय कैंसर का जो पेशेंट होता है वो सही होकर अपना घर चला जाता है। उस हिंदू डॉक्टर ने, डॉक्टर के उपाध्याय ने कहा कि मौलाना साहब जिस दिन से मैंने ये स्पीच सुना उस दिन कुरान की मोहब्बत मेरे दिल में पैदा हुई और मैंने कुरान को पढ़ना आरंभ किया। कुरान को पढ़ते पढ़ते मैंने उसका मीनिंग, उसका ट्रांसलेशन भी पढ़ा और सूरह अलम नशरा को मैंने मुखस्तो किया और मैं भी
जब किसी कैंसर के पेशेंट का इलाज करता हूँ, औषध भी देता हूँ, मेडिसिन भी देता हूँ, और मैं अगरचे मुसलमान नहीं हूँ, हिंदू आदमी हूँ, लेकिन मुझे आपके कुरान पर विश्वास है और उस विश्वास के साथ अलम नसरा की तिलावत करता हूँ, पानी में फूंक मारता हूँ, दम करता हूँ, और ये कैंसर के पेशेंट को मैं वो पानी पिलाता हूँ, ईश्वर भगवान उसका कृपा और उसका माया कि मेरे हाथ में वो शिफा देता है और वो बीमारी से सही होकर लौट कर अपना घर जाता है। मेरे नौजवान साथियों, आज दुनिया का पढ़ा लिखा इंसान, पढ़ा लिखा जमात, पढ़ा लिखा तबका ये कुरान से करीब हो रहा है, कुरान को पढ़ रहा है। आप लोगों को मैं बताऊं, रबीउल अव्वल का जब महीना आया था इन साल, रबीउल अव्वल के महीने से पहले एक घटना हुआ था फ्रांस के अंदर। वहां के राष्ट्रपति मैक्रोन ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कार्टून को उन्होंने पेपर में और पंपलेट में शाये किया था, जगह जगह पर लगाया था, गुस्ताखी की थी। उसके बाद खास करके क्रिश्चियन लोगों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जीवनी को, उनके लाइफ को पढ़ा, और बहुत से क्रिश्चियन लोगों को उस वाकया और घटना के बाद अल्लाह ने मुसलमान होने की तौफीक, मुसलमान होने की तौफीक दी। अब ये वसीम रिजवी को अल्लाह ने शायद पैदा किया, और इन्होंने 26 आयत के बारे में सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो केस किया है, दुआ कीजिए, आज से प्राय 40 बच्चों आगे 1980 में चटर्जी नाम का एक आदमी, गैर मुस्लिम आदमी, उसने कलकत्ता हाई कोर्ट में 24 आयत के बारे में केस किया था, कलकत्ता हाई कोर्ट में। आज से 40 साल पहले की घटना, वो जमाना था, उस जमाने में इतना हिंदू मुस्लिम की दूरी, नफरत और घिन्ना नहीं था। हाई कोर्ट ने उस केस को रिजेक्ट कर दिया, किंतु जब वो केस हुआ तो बहुत से हिंदू लोगों के दिल में ये ख्याल आया कि आखिर कुरान में क्या है, कुरान में क्या है जो कुरान की 24 आयत के बारे में केस किया। और बड़े बड़े पंडित लोगों ने, बड़े बड़े हिंदू लोगों ने कुरान को पढ़ना शुरू किया, हिंदी भाषा में कुरान को पढ़ना शुरू किया, और अल्हम्दुलिल्लाह कई सौ बड़े बड़े पंडित लोगों को अल्लाह ने कुरान पढ़ने की दौलत में ईमान की दौलत अता की, और वो मुसलमान हुए, वो मुसलमान हुए। अब अल्लाह ने शायद वसीम रिजवी को पैदा किया और 26 आयत के बारे में केस किया है। मेरे नौजवान साथियों, मुझे दो बात बहुत ही शॉर्ट में कहना है। एक बात तो ये कहना है, अल्लाह से दुआ कीजिए कि ये केस रिजेक्ट हो जाए, शायद सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर भी दिया, और खुदा न खास्ता, खुदा न खास्ता अगर इस केस पर समाप्त होती है और एडवोकेट को बयान लिया जाता है, दोनों फरीक से लोग वहां पर समाप्त किया जाए, दोनों का बयान लिया जाए, और खुदा न खास्ता, अल्लाह न करे, अल्लाह न करे कि सुप्रीम कोर्ट से अगर ये फैसला होता है कि कुरान से ये 26 आयत निकाल दिया जाए, अगर ये फैसला होता है तो मेरे मुसलमान भाइयों, आज से दुआ करो, आज से दुआ करो, ऐ अल्लाह ये दिन आने से पहले, ये दिन आने से पहले हम लोगों को मौत दे दीजिए, ये दिन आने से पहले आप हम लोगों को अपने पास बुला लीजिए, इतना बुरा दिन हम देखना नहीं चाहते। नंबर एक। नंबर दो, जो बात आप लोगों से कहनी है, हो सकता है अल्लाह ताला ने इस हिंदुस्तान के अंदर इस्लाम और ईमान की फिदा को आम करने का इरादा किया, इस्लाम को फैलाने का अल्लाह ने इरादा कर लिया। आज से प्राय 100 साल आगे अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये कहा था, वो जो एक कौमी तराना और गीत गाते हैं, मेरा वतन यही है, मेरा वतन यही है, उसमें उन्होंने कहा था कि नहीं, वो मैं मेरे जहन से निकल गया, इंशाल्लाह मैं बतलाऊंगा, आएगा जहन में इंशाल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, और उसी को अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने बयान किया कि हिंदुस्तान से मुझे मोहब्बत की खुशबू आती है, हिंदुस्तान की जानिब से मुझे मोहब्बत की खुशबू आती है, अल्लाह करे कि वो मोहब्बत
की खुशबू पूरे हिंदुस्तान में आम हो जाए और हमारे गैर मुस्लिम भाइयों को भी कुरान पढ़ने की तौफीक मिल जाए। और जो आदमी भी कुरान पढ़ता है, जब कुरान के करीब आता है तो ऑटोमेटिक अल्लाह ताला ऐसे आदमी को ईमान की दौलत अता फरमा देता है, ईमान की दौलत दे देता है। ये कुरान के सिलसिले में एक दो बात थी। आखिरी बात मैं बयान करके अपनी बात खत्म करूं, और वो आखिरी बात ये है कि अभी रमजान का महीना बस दो तीन दिन के बाद आ रहा है। अल्लाह बेहतर जानता है ये जो कोरोना वबा है और इसने पूरी दुनिया को जो हिला कर रख दिया, सेकंड फेज और क्या बोलते हैं वो शुरू हो गया, कब कहां क्या हो रहा है नहीं हो रहा है आप सब लोगों को मालूम है। आजकल उसके खिलाफ कुछ बोलना भी ये हुकूमत के खिलाफ बोलना है। मैं कुछ नहीं बोलना चाहता, अलबत्ता मेरे नौजवान साथियों सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि ये सारी की सारी जो बीमारी, बड़ी बड़ी जो बीमारियां आती है, ये खास करके हमारे और आपके पाप की वजह से, हमारे और आपके गुनाह की वजह से। कुरान ने भी बयान किया, हदीस में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया। चुनांचे आज से करीब दो महीना आगे दिल्ली जमीयत उलमा हिंद और दारुल उलूम देवबंद के बड़े बड़े उस्ताद, उन लोगों की एक मीटिंग हुई। उन लोगों के पास रिपोर्ट आई पूरे हिंदुस्तान से कि लॉकडाउन के जमाने में पराय नौजूबक के अंदर दुईटा पापेर काम बेशी हुई से। एक नंबर के पापेर कामटा बेशी हुई से वो है इंटरनेट का पाप। सबके हाथ में बड़ा बड़ा मोबाइल चला गया, मोबाइल का दाम चाहे जो भी हो, नेट इंटरनेट सस्ता हो गया। अब सब लोगों के हाथ में मोबाइल है, दिन भर अगर वो ऑफिस में रहता है, दिन भर अगर वो दुकान में रहता है और मोबाइल का इंटरनेट जो भी वो ऑन नहीं भी करता है, रात के टाइम में जब सोने के लिए जाता है तो बदरपुर से निकलकर यहाँ से सिलचर, करीमगंज, गुवाहाटी, दिल्ली, मुंबई और पूरी दुनिया का सैर करता है, गंदा गंदा फोटो देखना, गंदा गंदा गाना सुनना, गंदा गंदा वीडियो देखना, ये बीमारी और ये पाप का काम लॉकडाउन के जमाने में बेशी हुआ। तो नौजवान काम करते थे केरल में, बम्बई में, इधर उधर, वो बेचारे घर आ गए, घर में कोई काम नहीं, टेंशन में पड़ा हुआ है, मोबाइल लेकर किसी दुकान में बैठकर, कहीं मस्जिद के किनारे में बैठकर, कोई खेत और पठार में बैठकर दो आदमी बैठकर और मोबाइल चला रहा है, ये बिल्कुल बीमारी आम हो गई। नंबर एक। दो नंबर बीमारी जो आम हुई है वो ये है कि आदमी जब टेंशन में आता है तो टेंशन को हल्का करने के लिए नशाखोरी, मौत खाना, शराब पीना। पहले जमाने में मौत खाने के लिए बोतल लेकर घर आना पड़ता था, अब तो आजकल टैबलेट, नौजवान वो टैबलेट लेकर, गंजा लेकर घर में आता है, रात में खाता है और वो खाकर सो जाता है। मेरे नौजवान साथियों, ये हमारे अकाबिर और हमारे बुजुर्गों के पास ये रिपोर्ट पहुंची, वहां दिल्ली के अंदर मीटिंग हुई, उसके बाद तंजीमुल मदारिसिल कौमिया का हेड ऑफिस जो नील बागान में है, वहां पूरे आसाम के मदरसे के लोगों को जमा किया गया और वहां भी इस विषय पर और इस टॉपिक पर बात हुई। अल्लाह के वास्ते रमजान का महीना आ रहा है, रमजान ये दुआ का महीना है, रमजान ये तौबा का महीना है, रमजान ये मगफिरत का महीना है। इस महीने में अल्लाह ताला अपने बंदे की तौबा को कबूल करता है। मेरे नौजवान साथियों याद रखो, जो आदमी इस दुनिया में मौत खाएगा, एक नुकसान तो दुनिया का है और एक नुकसान आखिरत का है। दुनिया का नुकसान यह है कि आहिस्ते आहिस्ते उसका किडनी डैमेज हो जाएगा, वो बीमार पड़ जाता है, बूढ़ा होने से पहले वो बिल्कुल बेकार हो जाता है और जल्दी ऐसे आदमी की मौत आ जाती है। मरने के बाद का नुकसान यह है, हदीस में आया कि जो इस दुनिया में मौत खाएगा, शराब पिएगा, गंजा खाएगा, भांग खाएगा, चर्च का इस्तेमाल करेगा, 40 दिन पर्यंत उनार कोनो नमाज का अल्लाह का से कबूल हो बोना। जो भी आदमी नशा का काम करेगा, जो आदमी भी शराब मौत वगैरह खाएगा, जो
40 दिन तक उसकी कोई नमाज अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होगी। बुजुर्गों ने लिखा है कि जो मौत खाएगा मरने के वक्त उसको कलमा भी नसीब नहीं होगा, बगैर कलमा के इस दुनिया से जाएगा, और जो बगैर कलमा के इस दुनिया से चला जाए उसका ठिकाना जन्नत होगा या नहीं होगा, शक और सुबह की बात हो जाती है। इसलिए रमजान का महीना आ रहा है, खास करके चार काम इस महीने में ज्यादा कीजिए, आदत बन जाएगी, इंशाल्लाह पूरा साल ये चारों काम बाकी रहेगा। नंबर एक, पूरा 11 महीना तक अगर नफल नमाज पढ़ने की तौफीक नहीं हुई, रमजान का महीना आ रहा है, नफल नमाज ज्यादा से ज्यादा पढ़ो। नफल नमाज तरावी की 20 रकात है, आजकल कुछ लोग निकल गए हैं और हुजूर आजकल तो सऊदी में, दुबई में, कतर में 8 रकात तरावी की नमाज है, हम 20 क्यों पढ़ेंगे? अरे दुबई, कतर और सऊदी की बात मानोगे या मक्का और मदीना की बात मानोगे? मक्का में, मदीना के अंदर माशाअल्लाह हरम के अंदर 20 रकात नमाज होती है। चाहे आप अपनी मस्जिद में या बड़ी मस्जिद में जहाँ भी होता है, अल्लाह के वास्ते तरावी की नमाज पाबंदी से पढ़िए, नंबर एक। इसी तरह से रात में जब सेहरी के लिए उठिए तो 2-4-10 मिनट पहले उठकर और 2-4 रकात कम से कम तहज्जुद की नमाज पढ़िए। इफ्तार हम लोग खिचड़ी जलेबी चना इतना ज्यादा खा लेते हैं कि मगरिब की नमाज पढ़ने में भी कष्ट होता है। अल्लाह के वास्ते इफ्तार हल्का करो और मगरिब की नमाज के बाद कम से कम 6 रकात अवाहिन की नमाज पढ़ने की आदत डालो, नवाफिल का एहतमाम करो। नंबर 2, ये महीना कुरान की तिलावत का महीना है, हम और आप कुरान पढ़ें। अगर कुरान पढ़ना नहीं जानते हैं, किसी हाफिज साहब को डेली आधा घंटा 1 घंटा के लिए अपने घर में बुलाओ और उसको कहो कि बेटा आज जो पारा तुम तरावी में पढ़ोगे वो पारा तुम मुझको पढ़ के सुनाओ। आप कुरान अगर सुनेंगे, पढ़ने वाले को जितना सवाब मिलेगा सुनने वाले को भी उतना ही सवाब मिलता है। कुरान का महीना आ रहा है, बेसी से बेसी कुरान को पढ़िए, नंबर 2। नंबर 3, ये महीना खास करके जिक्र का महीना है। जिक्र का मतलब सिर्फ ये नहीं है हल्का लगाया और सूर में सूर मिलाकर 12 तस्बीह कर लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया, इल्लल्लाह और अल्लाहु अल्लाह कर लिया, सिर्फ इसी का नाम जिक्र नहीं है, ये भी जिक्र है, ये भी किया जाए, लेकिन इसके अलावा सोते जागते उठते बैठते हर टाइम में कुछ नहीं, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, इस तरह का भी जिक्र जो आप लोगों को याद है चलते फिरते, ये महीना जिक्र का महीना है, बेसी से बेसी जिक्र कीजिए। जितना ज्यादा जिक्र करोगे अल्लाह का कुर्ब और अल्लाह की नजदीकी, अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह का इश्क दिल में उतना ही ज्यादा पैदा होगा, नंबर 3। और नंबर 4, आखिरी काम जो करना है वो ये महीना तौबा का महीना है, तौबा का महीना है। मेरे नौजवान साथियों, पूरा 11 महीना तक अल्लाह ही बेहतर जानता है कौन कौन सा पाप हमने और आपने किया। अल्लाह ताला तौबा करने वाले की तौबा को बहुत बेसी कबूल करता है। हदीस में आया, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मूसा अलैहि सलाम के जमाने में एक बहुत बड़ा पापी आदमी था, जब उसके मौत का टाइम आया उसने अपने लड़का को बुलाया और कहा कि बेटा मैं तो मर के चला जाऊंगा, अभी तुम्हारे सामने एकटा वसीयत करती थी, अमार वसीयतेर उपरे यदि तुम अमल करो अमार पूरा प्रॉपर्टी धन दौलत तुमको मिलेगा, और अगर मेरी वसीयत पर अमल नहीं करोगे तो एक नया पैसा भी तुमको नहीं मिलेगा। उसने कहा कि बाबा आपका क्या वसीयत है, बोलिए हम अमल करेंगे। बाप ने कहा कि बेटा जब मैं मर जाऊंगा, मरने के बाद मुझको आगुन में जलाना, और आगुन में जलाने के बाद इतना साली और राख होगा उसका 2 हिस्सा करना। मुस्लिम शरीफ रिवायत, उस आदमी ने कहा अमी बड़ो पापी, मरने के बाद में आगुन में जलाना और जितना साली होगा 2 हिस्सा कर देना, 1 हिस्सा समुद्रों में पानी में डाल देना और 1 हिस्सा हवा बतास में उड़ा देना, हवा और बतास में उड़ा देना। बेटा ने मरने के बाद ऐसा ही किया, अल्लाह ताला ने समुद्रों से और पानी से कहा
कि जितना साली तुम्हारे अंदर है तुम सब मेरे पास जमा करो। अल्लाह ताला ने हवा और बतास से भी कहा, बहरहाल अल्लाह ताला ने उस पापी आदमी को जीवित किया, जिंदा किया और कहा, ऐ मेरे बंदे तुमने ये वसीयत क्यों किया था, तुमने आगुन में जलाने की वसीयत क्यों किया था। वो बंदा उसने जवाब दिया और कहा, खशीतुका या रब्बी, ऐ अल्लाह मेरे दिल में आग का डर आया, भय लगा, मुझको खौफ लगा, डर लगा कि मैं इतना बड़ा पापी हूँ, मुझको आप इतना शास्ति देंगे, इतनी सजा देंगे कि दुनिया में मुझसे ज्यादा और किसी को शास्ति और सजा नहीं मिलेगी। अल्लाह ने कहा, ऐ मेरे बंदे अगर तुम्हारे दिल में मेरा डर पैदा हो गया तो मैं अपने डर के कारण तुम्हारे सारे पाप को माफ किया और जाओ मैंने तुम्हारे लिए जन्नत का फैसला किया। मेरे नौजवान साथियों, हमारे और आपके दिल में अल्लाह का डर पैदा होना चाहिए। रमजान का महीना आ रहा है, खास तौर पे तौबा और इस्तिगफार का महीना है। अल्लाह तबारक व तआला इस महीने की कदर करने की तौफीक अता फरमाए और अबार अमी एक मरतबा ये जितने हुफाज बच्चे हैं हमारे सबको अपने दिल की गहराई से मुबारकबादी पेश करता हूँ। मेरे अजीज बच्चों, अल्लाह ने बड़ी कीमती दौलत आप लोगों को दिया है, इसकी हिफाजत करना। हजरत कारी तय्यिब साहब रहमतुल्लाह अलैह जब वो हाफिज बने, एकदम एक मिनट में बात करता हूँ, कारी तय्यिब साहब रहमतुल्लाह अलैह जब हाफिज बने तो उनके वालिद मौलाना अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बेटे को बुलाया और बुलाकर, कारी तय्यिब साहब कौन थे, दारुल उलूम देवबंद के 60 बच्चर पर गंतो मोहतमिम, 60 साल तक मोहतमिम रहे, 16 बच्चर या 19 बच्चर के वयस में वो मोहतमिम बन गए, 60 बच्चर पर गंतो मोहतमिम। तो कारी तय्यिब साहब को उनके अब्बा ने बुलाया और कहा कि बेटा मैंने जो तुमको हाफिज बनाया दुनिया के लिए नहीं, पैसा के लिए नहीं, मैंने तुमको हाफिज अपने लिए बनाया, अपने लिए बनाया। अल्लाह ने तुमको हाफिज बनाया, पैसा अल्लाह देगा, माल अल्लाह देगा, दौलत अल्लाह देगा, लेकिन मैंने तुमको हाफिज अपने लिए बनाया। उन्होंने कहा कि जब मैं हाफिज बन गया था तो मेरे अब्बा मौलाना कासिम नानौती रहमतुल्लाह अलैह ने मुझको बुलाया और उन्होंने यही कहा था कि बेटा मैंने तुमको अपने लिए हाफिज बनाया है, देखो डेली तुम कुरान की तिलावत करके और मेरे लिए इसाले सवाब करना। मौलाना मोहम्मद अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कारी तय्यिब साहब रहमतुल्लाह अलैह से कि बेटा जब मेरे बाप मौलाना कासिम नानौती रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हो गया उसके बाद से लेकर आज तक हमेशा अव्वाबीन के अंदर मगरिब की नमाज पढ़ने के बाद अव्वाबीन की जो 6 रकात नमाज है मैं कम से कम 1 पारा तिलावत डेली करता हूँ और उसका सवाब अपने बाप को पहुँचाता हूँ। उन्होंने अपने लड़के कारी तय्यिब साहब रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि बेटे मेरे मरने के बाद भी तुम इस पर अमल करना और डेली मेरे लिए कुरान पढ़कर इसाले सवाब करना। मेरे हाफिज लड़कों और बच्चों और मेरे दिल के टुकड़ों, अल्लाह ने आप लोगों को हाफिज बनाया, डेली कुरान की तिलावत करो। आप लोगों के असातिज़ा, मदरसे के जितने कारकुनान कमेटी के लोग हैं, हजरत अमीर शरीयत दामद बरकातुहुम और इनके साथ काम करने वाली पूरी टीम को मैं दिल से मुबारकबादी पेश करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला इस इदारे को, इदारा चलाने वाले को, यहाँ के असातिज़ा को, यहाँ के स्टूडेंट को और आप लोग जितने लोग इस मदरसे के साथ जुड़े हुए हैं, अल्लाह ताला सबको बेहतरीन बदला अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।